बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोबाइल टेक्निक चैनल में खुशामदीद है दोस्तों। आज के टॉपिक में हम आपको बताएंगे इस हेड सिलेंडर के बारे में। अक्सर ऐसा होता है कि जब हम हेड सिलेंडर का हम काम करवाते हैं उसके कुछ टाइम के बाद उसमें से बहुत सारी आवाज़ें आना शुरू हो जाती है। टाइमिंग चेन की आवाज़, टैपेट की आवाज़, केम की आवाज़, रोकर की आवाज़। तो ये सब क्यों होता है, ये सारी डिटेल इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। केम, रोकर इतने जल्दी ख़राब क्यों हो जाते हैं, सारी डिटेल के साथ इस वीडियो में हम बताएंगे। तो चलते हम खोल के देखेंगे इसमें क्या फॉल्ट है। इसके हमने हेड वगैरह सारा खोल लिया है। इसकी केम हम बाहर निकालेंगे। केम देखिए बहुत ज़्यादा कट चुकी है। केम पे कितने ज़्यादा निशान आ रहे, ये देखिए केम भी इसके कट चुकी है। और इसके मैं आपको रोकर भी दिखाऊंगा। ये देखिए रोकर में भी बहुत ज़्यादा खड्डा सा आ गया है, तो इसके रोकर भी आवाज़ कर गए। तो इसमें होता क्या है, जब इसकी हम फिटिंग के दौरान इसमें हम क्या करते दोस्तों, ये जो स्प्रिंग होते हैं ये दो दर्द छोटे स्प्रिंग होते हैं, दो दर्द बड़े स्प्रिंग होते हैं। जो इसके दूसरे वाले स्प्रिंग जो थे वो तो बिल्कुल टूटे हुए निकले, वो बिल्कुल स्क्रैप हो गए थे। वो बिल्कुल टूटे हुए निकले, वो बिल्कुल ख़राब हो गए थे, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे। वो क्यों हो गए थे, ये जो स्प्रिंग होते हैं ये अक्सर मैकेनिक क्या करते हैं, ये स्प्रिंग बहुत हार्ड वाले डाल देते हैं। वो कहते हैं कि ये हार्ड डालने से जो होता है गाड़ी अच्छा प्रेशर बनाती है, अच्छा पिकअप बनाती है। तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होने चाहिए और बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं होने चाहिए। ये स्प्रिंग जो होते हैं ये आपने अच्छे वाले इस्तेमाल करने, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा हार्ड वाले स्प्रिंग डाल दोगे तो उससे आपके ये सारे नुकसानात हो सकते हैं। ये देखिए ये सब केम वगैरह इनकी बेकार हो गई है। रोकर भी इसके बेकार हो गए, रोकर भी कट गए। हेड बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। ये तकरीबन 2-2.5 महीने पहले इन्होंने कैसे इंजन हेड सिलेंडर का काम करवाया, मतलब कि इनके 4,000 रुपये जो लगे थे वो ज़ाया हो चुके। तो उसमें हम केम वगैरह रोकर वगैरह नए डालेंगे, लेकिन स्प्रिंग जो आपने इस्तेमाल करने वो बहुत ज़्यादा हार्ड इस्तेमाल नहीं करने, नरम स्प्रिंग इस्तेमाल कर लें। बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं हो, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं हो। तो ये अलग अलग मुख्तलिफ कंपनी के आते हैं, किसी अच्छी ब्रांड के आप इस्तेमाल करें। ये लोकल ब्रांड के इस्तेमाल करते हैं वो सही नहीं होता है, बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, बहुत ज़्यादा नरम होते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड होंगे तो उसमें ये हाल होगा, बहुत ज़्यादा नरम होंगे तो उसमें आपकी बाइक जो होती है पिकअप सही नहीं बनाएगी, बाइक शोर करेगी और भागेगी नहीं, मतलब ये इसका भी फॉल्ट होता है। और हेड में जो होती है वो वाइब्रेशन पैदा होगी। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई है। एक छोटी सी वीडियो मैंने बनाई है। वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।